मेरे पोलर पैरट फिशेस ने ब्रीड करना चालू कर दिया और ये है उनका ब्रीडिंग सेटअप और ये है उनकी टाइनी टाइनी छोटे छोटे से फिश फ्राइज जिन्हें की फिश बेबी के नाम से भी जाना जाता है। और इस टैंक में केवल एक ऑक्सीजनेशन के लिए बबलर है और कुछ नहीं है। मैं सोच रहा हूँ आज इसमें एक फिल्ट्रेशन ऐड कर दूं क्योंकि मैं बहुत सारा फूड उन्हें दे रहा हूँ और मैं उसमें लगाने वाला हूँ सोबो का स्पंज फिल्टर। ये आता है एक स्पंज फिल्टर के साथ और इसमें होता है एक नोजल जिसे कि हम अटैच करते हैं अपने एयर ट्यूबिंग से और ये स्टार्ट करता है हमारे फिल्ट्रेशन को। फिर मैंने इसमें लगा दिया नोजल और इसको कर देंगे अपने टैंक के नीचे सबमर्ज और ये हेल्प करता है आपके टैंक को ऑक्सीजनेट करने में और पानी को फिल्टर करने में और मेरे फिश फ्राई जल्दी से ग्रो कर जाएंगे और फिर मैं उन्हें बेच भी सकता हूँ। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए जय श्री राम।